मुझे अपनी स्कूटी की चाबी दे ही दी। तो चलो जल्दी से बाहर जाकर कहीं घूमने चलती हूँ। लेकिन मम्मी रे मम्मी, ये क्या, यहाँ तो बहुत सारी स्कूटी खड़ी है, इनमें से हमारी स्कूटी कौन सी है? तो चलो सबसे पहले सामने खड़ी पीले रंग की स्कूटी पर ये चाबी ट्राई करती हूँ। लेकिन मम्मी रे मम्मी, ये क्या, उस पर तो पहले से ही चाबी लगी हुई है। अब जल्दी से सामने खड़ी दूसरी लाल रंग की स्कूटी पर ये चाबी ट्राई करती हूँ। लेकिन दादा रे दादा, ये क्या, उस पर तो ये चाबी लग ही नहीं रही। तो फिर से सामने खड़ी पीली स्कूटी पर ये चाबी एक बार चेक करती हूँ। लेकिन दादा रे दादा, ये क्या, इस नालायक पर भी ये चाबी नहीं लग रही। अगर इन स्कूटी पर ये चाबी नहीं लग रही तो एक बार सामने खड़ी साइकिल पर ये चाबी चेक करती हूँ। लेकिन दादा रे दादा, साइकिल पर तो चाबी लगी ही नहीं। तो चलो जल्दी से सामने खड़ी काले रंग की स्कूटी पर ये चाबी ट्राई करती हूँ। क्या पता यही हमारी स्कूटी हो। अरे दादा रे दादा, आखिरकार ये स्कूटी स्टार्ट हो ही गई। अब तो मुझे इसमें घूमने जाने से कोई नहीं रोक सका।